सबसे पहले तो सभी दोस्तों को और पूरे हिंदुस्तान के देशवासियों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद है दोस्तों। और ये समर कूल की जानिब से एक आपके लिए पैगाम है, खुशी है कि अब समर कूल एसी भी बनाने लगा है। यस, लाजवाब कूलर और बेहतरीन एलसीडी वॉशिंग मशीन और 150 से ज़्यादा प्रोडक्ट के अलावा अब ये एसी भी शुरू हो गए। मज़ा आ गया भाई दोस्तों। अब आपको कनाडा, अमेरिका और मनाली, शिमला आपके घरों में बना दिया जाएगा। बस आपको समर कूल के एसी लेने होंगे। कूलर तो ऑलरेडी काम कर ही दिया है। तो सभी देशवासियों को समर कूल की जानिब से ईद मुबारक। भारत।